उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की मेरी रेसिपी बहुत ईजी सिंपल है, काले चने की यखनी। सर्दी का मौसम स्टार्ट हो चुका है, नज़ला ज़ुकाम खांसी और जोड़ों के अमराज के लिए बहुत मुफीद है और हेल्दी भी है। बड़े बच्चे सब के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसे स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के बटन को भी क्लिक कर दें ताकि आने वाली रेसिपी का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। आइए काले चने की यखनी बनाना स्टार्ट करते हैं। काले चने की यखनी बनाने के लिए अज़्ज़ा नोट कर लें। एक प्याली चने हैं भीगे हुए जो मैंने 6 से 7 घंटे भिगो के पानी में रखे हैं। प्याज हैं 8 से 10, काली मिर्च, नमक 1 चम्मच, अदरक के 2 टुकड़े, लहसुन 3। आए काले चने की यखनी बनाना स्टार्ट करते हैं। एक बर्तन लें, इसमें काले चने ऐड करें, 1 गिलास पानी का ऐड करें, हरी प्याज, लहसुन, अदरक, काली मिर्च साबुत और नमक। फ्लेम पे हम 10 से 15 मिनट पकाएंगे। 15 मिनट हो चुके हैं रेडी, यखनी हमारी रेडी है।